प्लास्टी कर हम इनका लेबियोप्लास्टी कर रहे हैं। लेबियोप्लास्टी यानी वजाइना के लिप्स, जो एक्स्ट्रा लिप्स होते हैं, उनको निकालना। मेन 2 इंडिकेशन हैं, एक तो देखने में बहुत अच्छे नहीं लगते, ओल्ड लुक लगती है, और दूसरा यहाँ पे अगर बहुत ज़्यादा बड़े लेवल के हों तो पसीना आने के कारण बार-बार इन्फेक्शन करते हैं। लोकल एनेस्थीसिया में कर सकते हैं, करके फ़ौरन घर जा सकते हैं, टाँके अपने आप हट जाते हैं, कोई निशान नहीं आता, 4-5 दिन मेडिसिन लेनी पड़ती है, किसी तरह की रेस्ट की ज़रूरत नहीं होती, बिल्कुल सेफ़ प्रोसीजर है। तो इसमें आपको किसी तरह की डरने की ज़रूरत नहीं है।